इस सैमसंग केजी लॉक करेंगे। सबसे पहले एडीबी ऑन करेंगे, ठीक। एडीबी मोड जिसे बोल टेस्ट मोड, ठीक। तो इसे ऑन करने के लिए सबसे पहले हम सैमसंग FRP टूल ओपन किए हैं। आप किसी और टूल से, जिस भी टूल से आपको एडीबी मोड ऑन करना है, टेस्ट मोड ऑन कर लो। जो देखो हमारा गैलेक्सी A13 मॉडल है, ठीक है। तो अभी हम इसे ट्राई कर रहे हैं। देखो रीडर ले लिया, रिमूव FRP पे क्लिक किए थे, टेस्ट मोड पे स्टार है, 0 स्टार है। अभी देखो बोल रहा है स्टार है, 0 स्टार है। आप कोड सेट में डालें, उसके बाद ये टेस्ट मोड ओपन होगा, ये यहाँ पे इनेबल एडीबी हो जाएगा, ठीक है। तो ये अभी मैं रीड ले लिया है हमारा सेट। तो सेट के ऊपर डिस्प्ले पे आएगा अलाउ USB डबिंग ऑन करने के लिए, तो वहाँ पे ऑन करना होगा आपको, ठीक है। ये सब वीडियो आप हमारी दूसरी वीडियो में भी देख सकते हो, ये सब मेथड। मैं इसमें एक दूसरा टूल के बारे में बात कर रहा हूँ। उस टूल से आज हम फाइनेंस लॉक करेंगे, केजी लॉक, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हमारा फेल हो गया एडीबी, देखो यहाँ एनेबल फेल, ठीक है। फिर से अभी और रीड हो रहा है, एनेबल फेल हो रहा है, ठीक है। थोड़ा वेट कर लेंगे, फेल हो गया। तो अब हम यहाँ पे देखो पोर्ट पहले बनाएगा। यहाँ पे अब रिमूव FRP 2022 वाले पे करेंगे, दूसरे वाले पे, दोनों पे करके देख लेंगे जिससे भी एडीबी ऑन हो जाए। ऑन होने के बाद हमको स्टॉप तुरंत कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे बोल रहा है स्टार है, 0 स्टार है, डालो सेट में। तो यहाँ पे हमारे डाल चुके हैं पहले से ही, तो इसलिए हम ओके कर लिए। अब यहाँ पे सेंडिंग एडीबी ओके ओके देखो ऑन हो गया। जब ये अलाउ USB डबिंग आएगा तो हम यहाँ पे स्टॉप कर देंगे, सेट में ऑन कर लेंगे। सेट में एक डिस्प्ले पे आएगा अलाउ का ऑप्शन, वहाँ पे डिस्प्ले पे अलाउ कर लेंगे। यहाँ पे हमको तुरंत स्टॉप कर लेना है, नहीं तो फिर सेट एक बार रिबूट हो जाता है या फाइनेंस लॉक पे जाकर रुक जाता है। तो इस वजह से केवल हमको एडीबी अलाउ करने के लिए ये टूल का इस्तेमाल करना है। अब हमारा दूसरा टूल है ये एडीबी ऐप कंट्रोल, एडीबी ऐप कंट्रोल, इसको ऑन करेंगे। फिर कैसे करना है अभी दिखा रहे हैं, ठीक है। पहले ये ऑन होने देते हैं। ये वाला सेट है एडीबी ऐप कंट्रोल, ठीक है। यहाँ पे ऑन हो रहा है, लोडिंग ले रहा है। ये हमारा आ गया। यहाँ पे एग्री कर लेंगे। एग्री क्लिक करेंगे, ये क्लोज कर देते हैं। आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं यार। तो हमारा एडीबी एक बार ऑन हुआ था, तो पूरी तरीके से नहीं हो पाया है वो गैलेक्सी की तरह देखो सब कनेक्ट हो गया सेट अपने डिस्प्ले में, अपने लैपटॉप में। लेकिन अभी यहाँ पे एडीबी ऑन नहीं हुआ सही, मतलब फेल हो गया। फिर से हमको ट्राई करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम दोनों दिखा रहे हैं, दोनों ऐप को खोल के कैसे कैसे करना है। शुरू से देखो कैसे क्या करना है। यहाँ पे टूल में दिया, यहाँ पे आप ये सब दे रहा है। गैलेक्सी A13 देखो यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है पीसी में हमारे, ठीक है। लेकिन अभी ये एडीबी ऑन होगा तभी अपने आप कनेक्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है। तो इसके बाद क्या करना है देखते हैं। और ये हमारा पहले वाला है जिसमें से हम जब फाइनेंस हटने के बाद ये सब टूल डालेंगे उसमें ऐप। ये इसके लिए आपको दूसरी वीडियो देखनी पड़ेगी, मैं लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से देख लेना। फाइनेंस हटने के बाद कैसे कैसे सेटअप करना है वो आप हमारी दूसरी वीडियो पे जाना पड़ेगा आपको देखने के लिए, सेटअप कैसे करना है। अब देखो दोनों सही हो गए, रेडी हो गए। एक ये ऐप, एक ये ऐप। आप यहाँ से एडीबी जो सैमसंग FRP टूल है इसमें, और आप कोई से भी एडीबी ऑन कर सकते हो। अब यहाँ पे हम पहले फिर से एडीबी ऑन करेंगे टेस्ट मोड पे। स्टार है, 0 स्टार है करके इमरजेंसी में कोड से ऑन करेंगे, ठीक है। रिमूव FRP पे क्लिक करेंगे टेस्ट मोड पे। यहाँ पे पहले हमको पोर्ट्स ले, यहाँ पे जब पोर्ट बन के आ जाएगा तब ये हमारा
सेट को पहले कनेक्ट करेंगे, स्टार है 0 स्टार हैज करके सेट को चालू कंडीशन में कनेक्ट करना है। जब हमारा टेस्ट मोड ओपन हो जाएगा, फाइनेंस लॉक आ रहा है तो उसे हार्ड रीसेट करके उसके बाद जस्ट तुरंत ही स्टार हैज 0 स्टार हैज करके टेस्ट मोड ओपन करना है, नहीं तो फाइनेंस लॉक पे अटका रहेगा, आएगा नहीं। इमरजेंसी तो आएगा लेकिन टेस्ट मोड ओपन नहीं होगा। ठीक है, तो उसको हार्ड रीसेट कर लेना है। ये देखो हमारा ये कनेक्ट हो गया है USB सैमसंग। देखो यहाँ पे पोर्ट हमारा बन के आ गया है, सैमसंग गैलेक्सी A13 मॉडल है। हम सेट कनेक्ट कर लिए। अब हमको यहाँ पे पोर्ट भी बन गया है। अब हमको रिमूव FRP पे क्लिक करना है। रिमूव FRP पे क्लिक करेंगे, उसके बाद जैसे ही अलाउ का ऑप्शन आएगा हम यहाँ पे स्टॉप भी कर लेंगे, ये ध्यान रखना, नहीं तो फिर सेट रिबूट हो जाता है, जाके फाइनेंस लॉक पे फिर जाके फंस जाता है। ठीक है, यहाँ पे देखो रीड लिया, हमारा पूरा मॉडल नंबर लिख दिया। यहाँ पे ओके करेंगे, यहाँ पे एनेबल ADB हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे स्टॉप पे क्लिक करके रखेंगे। जैसे ही हमारा अलाउ का ऑप्शन आएगा यहाँ पे स्टॉप कर लेंगे और सेट में ऑन कर लेंगे। अलाउ का ऑप्शन सेट पे डिस्प्ले पे आएगा, वहाँ पे हमको अलाउ कर देना है। फेल हो गया, फिर से ट्राई करेंगे दूसरे वाले मेथड से। नीचे दोनों से कर लेना है जिसमें आपको हो जाए। कभी कभी ऊपर वाले में भी हो जाता है, कभी कभी नीचे वाले में, जो फर्स्ट मेथड सेकंड मेथड दिया है। तो यहाँ पे ये देखो ओके करेंगे। ये देखो ADB सेंडिंग, ये रीड हो रहा है, सेंडिंग हो रहा है, ऐसे ऐसे देगा कई बार। तो इसके बाद जब ये बड़ा सा ओके लिख के आएगा, आपको अभी दिखा रहा हूँ, ये ओके लिख के आएगा, तब हमको यहाँ पे स्टॉप कर देना इसे। उसके बाद इस टूल का काम ख़त्म। वहाँ पे सेट में डिस्प्ले पे आ गया है, वहाँ पे अलाउ कर लेंगे। अब यहाँ पे देखो अब कनेक्ट हो गया। ठीक है, अब इस वाले टूल में, उस वाले टूल का काम ख़त्म है। इस वाले टूल में देखो सैमसंग A13F 135। अब यहाँ पे लोडिंग थोड़ा देगा, थोड़ी देर तक यहाँ लोडिंग लेगा, वेट करेंगे। अभी ले रहा है लोडिंग, यहाँ पे देखो डाटा लोडिंग। ठीक, वेट कर लेंगे। इस टूल का काम ख़त्म। अभी हमारा यही टूल काम करेगा। ये हमारा लोडिंग हो गया। ठीक है, अब हमको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार में अब हमारा पूरा लोडिंग हो गया है। इसे थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। ठीक, अब यहाँ पे हमको सर्च करना है KG लॉक करेंगे, KG। उसके बाद ये देखो ये आ गया। यहाँ पे हमको टिक करना है, टिक करके तो फिर यहाँ पे अब हमको काट के सब पे टिक करना है। तीन ऐप को हमको डिसेबल करना है। दूसरा करेंगे, ये काट देंगे। अब हमको दूसरा क्या करना है, फाइनेंस। दूसरा हमको सर्च करना है MDM। ठीक, MDM क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे नॉक्स को क्लिक करना है, MDM ऐप को क्लिक करना है एक, और नॉक्स को पे क्लिक करना है। ठीक है, ये दो हो गए। अब हमको यहाँ पे सर्च करना है सिस्टम। ठीक, तीन बार सर्च करना है। 3 ऐप हमारे हो गए, एक ऐप और। यहाँ पे अब डालेंगे सिस्टम। डालेंगे। सिस्टम डालने के बाद सबसे नीचे आएंगे, यहाँ पे एंड्रॉइड 11 12 और 12 सिस्टम 12 देखो यहाँ पे UI, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आएंगे कोने में, यहाँ पे अब हमको सिलेक्ट करना है। ये पे इस 3 पे टिक कर लिए। अब यहाँ पे सिलेक्ट करना है डिसेबल क्लिक करने के बाद आप चाहे यहाँ पे टिक कर लें डिलीट डाटा एंड, इस पर भी करके डिसेबल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे यस आएगा, यस पे क्लिक कर लेंगे।
आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, डिलीट एंड डाटा एंड कैच, इस पर भी टिक कर लेना। मैं नहीं किया हूँ। देखो डिसेबल हो रहा है सब ऐप, डिसेबल हो गया, ओके हो गया हमारा सेट। अब एक बार रिबूट होगा या कैसे होगा, सबका अलग अलग मेथड है, वहाँ पे सेट रिबूट होगा। अब इसके बाद हमारा इस टूल का काम ख़त्म है। अब हमको सेटअप करना है, वो उसके लिए वीडियो में देखें कैसे हमको ऐप सेटिंग करना है। जैसे बैक बटन नहीं काम करेगी ये सब।